नवी मुंबई के पम बीच मार्ग घनसोली साईं बाबा मंदिर के पास खाड़ी में नहाने गए 3 लड़कों में से एक लड़के की डूबने की जानकारी मिली है। साथ गए दोनों लड़के सही सलामत बच गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार 3 लड़के खाड़ी में नहाने के लिए गए। खाड़ी काफी गहरा होने के कारण पानी में डूब गए और एक लड़के की मौत हो गई है। बचे दोनों लड़कों ने पुलिस को बताया कि हम दोनों पानी अधिक देखकर घबरा गए और खाड़ी में नीचे नहीं गए। मृतक की उम्र 14 वर्ष बताई जा रही है। तीनों लड़के नाबालिग बताए जा रहे हैं तथा घनसोली एरिया के रहने वाले हैं।